दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि होंडा CG125 के इंजन में अगर टोटली पार्ट्स क्रॉनलीफान के डल जाएं तो इंजन का साउंड कैसा होगा। चलिए आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कंप्लीट डिटेल शेयर करेंगे इंशाल्लाह। तो आपने इंजन की आवाज़ पहले वाली तो सुन ली। इस इंजन को हमने पहले मुकम्मल तौर पे डिसअसेंबल कर लेना है। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि इस इंजन के अंदर हम कौन कौन से पार्ट्स रिप्लेस कर रहे हैं, यानी कि इस इंजन में जो जो पार्ट्स ख़राब हैं, जो पार्ट्स रिप्लेस होने वाले हैं, वो सारे के सारे पार्ट्स हमने रिप्लेस कर देने हैं। और क्रॉनलीफान के सामान के साथ इस इंजन के ऊपर कितना खर्चा होगा, इंजन का साउंड किस तरह का होगा, इंजन असेंबल करने के बाद एक एक चीज़ की कंप्लीट डिटेल आपके साथ शेयर की जाएगी। बहुत सारे दोस्त हमसे हमारी शॉप का एड्रेस पूछते हैं, तो हमारी शॉप का एड्रेस है पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर, दारुल सकीना रोड, बहादुर टाउन, झंग सदर। अगर आप गूगल क्रोम पे सर्च करेंगे कि पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर शॉप एड्रेस, तो आपको हमारी शॉप की लोकेशन भी मिल जाएगी। जो दोस्त हमारे पास बाइक्स का काम करवाने के लिए आना चाह रहे हैं तो वो हमारे पास बाआसानी आ भी सकते हैं। बेसिकली इस इंजन को खोलने का मकसद, इंजन के अंदर से बहुत सारी एक्स्ट्रा आवाज़ें आ रही हैं, इंजन में नॉइस प्रॉब्लम है जिसमें इस बाइक के वेट बेरिंग भी आवाज़ कर रहे हैं, क्लच प्लेट्स का भी इशू है। उसके लिए हमें मुकम्मल इंजन खोलना पड़ेगा। ना तो इस बाइक में गियर का कोई प्रॉब्लम है, जस्ट नॉइस प्रॉब्लम है, और वेट के बेरिंग्स भी इसके आवाज़ कर रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें हमने इस बाइक की चेक कर लेनी है इंजन खोल के। इंजन के अंदर क्रॉनलीफान का पार्ट्स डालने का एक ही मकसद है, एक तो काम भी अच्छा हो जाए और दूसरा ख़र्चा भी इंतहाई कम हो, क्योंकि क्रॉनलीफान के पार्ट्स की कीमत बहुत ही मुनासिब होती है और क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। आप देख सकते हैं प्रेशर प्लेट्स, क्लच प्लेट्स, इसके वेट के दोनों बेरिंग्स, इसकी बक्सा गरारी, RPM गरारी, जैन किट और केम स्प्रॉकेट यानी टाइमिंग गियर, ये सारी की सारी चीज़ें हम क्रॉनलीफान की यूज़ कर रहे हैं। आप देख सकते हैं अभी बाइक के इंजन की असेंबलिंग शुरू हो चुकी है। इसके वेट के बेरिंग, टाइमिंग गियर और इसका मेन केस का जैन, ये हमने रिप्लेस किया। उसके बाद हमने मेन केस वापस लगाकर इसके सारे के सारे बोल्ट्स हमने टाइट कर लेने हैं। उसके बाद फिर हमने बाकी की असेंबलिंग करनी है और आपको एंड में इस इंजन का साउंड भी टेस्ट करवाएंगे कि इस इंजन का जो साउंड है क्रॉनलीफान कंपनी के पार्ट्स डालने के बाद कैसा होता है।
अभी बात कर लेते हैं एक्सपेंस की। इस बाइक के इंजन पर जो टोटली एक्सपेंस हुए हैं वो तकरीबन 6 से 7 हज़ार रुपये हुए हैं विद लेबर चार्जेस। जी तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह इंजन असेंबल हो चुका है। अभी आपके माइंड में एक क्वेश्चन ज़रूर होगा कि पहले तो इस बाइक का जो फ्यूल टैंक था वो 13 मॉडल का था, अभी 12 मॉडल का। आप देख सकते हैं हमने इसका स्टिकर रिप्लेस कर दिया है सिर्फ और सिर्फ। स्टिकर पहले 13 मॉडल का था, अभी कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक हमने 12 मॉडल का लगा दिया है। तो इंजन असेंबल हो चुका है। अभी आपको इसका साउंड भी टेस्ट करवाते हैं। जी तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको साउंड? वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।